हेलो गाइस, गुड इवनिंग। तो आज है हम, ये लोकेशन तो खतरनाक और जानी पहचानी लग रही होगी आपको। तो यहाँ आज है क्या कहते हैं उसके, बॉन्ड फायर पार्टी। तो यहाँ पे अब देखो क्या क्या होता है वो दिखाएंगे आपको। ज़्यादा मुझे भी पता नहीं है कि होगा क्या क्या यहाँ पे। फिलहाल मैं हूँ गाड़ी के अंदर और बाहर निकलने में मेरे को लग रही है डर, क्योंकि दिखाता हूँ आपको। ये दिख रहा है कुछ घना जंगल और कुछ नहीं दिखेगा। तो आने वाले हैं पार्टी के कार्यकर्ता लोग, तो फिर ढूंढेंगे लकड़ी वगैरह वो सब और दिखाएंगे आपको पार्टी में क्या क्या होता है। बने रहिएगा। तो गाइस देख सकते हैं आप, यहाँ सामान आ गया है और यहाँ ब्लॉगरों की भारी भीड़ है। और हमारे तेज मैम ब्लॉग के ओनर भी यहाँ पे अपनी ब्लॉगिंग कर रहे हैं और मैं भी ब्लॉगिंग कर रहा हूँ। तो कोलैबोरेशन चल रही है दोनों ब्लॉगर्स की। अब देख सकते हैं आप, यहाँ पे जल रही है आग और गिटार भी आ चुका है। देख सकते हैं आप। अब माहौल कैसा होगा गिटार देख के आप समझ जाइए। बस थोड़ी देर रुकिए और देखिए। और वही भाई इसमें लेके आए रोस्टेड चिकन। आग जल चुकी है, देख रहे हो। कैसे बोलेंगे यहाँ पर, ये देखो कोई कोई ब्लॉगर ही आले वाले आग दिखाना चक्कर में मोबाइल लगाओ डायरेक्ट। आजा आजा ऊपर आजा। तो देख सकते हैं संतरे दबा के आ रखे हैं। चखने वाले चखने में थोड़ा दबा के का इसका मतलब ये नहीं कि सारे संतरे रात में मिल जाए। ये कटिंग में भी पहुंचेंगे नहीं पहुंचेंगे, अभी कुछ कहा नहीं जा रहा। अंबानी जी ले जा रहे हैं इनको। ये दाढ़ी साफ कर पहले। क्या है? हाँ बस ठीक है। कुछ नहीं दिख रहा है। ये है बोल फायर। बस बोल मत हट। प्यारा हूँ और आँखें मेरी हो, जिंदगी तेरी पर सांस मेरी आंसू प्यारा हूँ और आँखें मेरी हो, जिंदगी तेरी पर सांस मेरी हो, तेरी मेरी माया माँ। क्या बात है? वाह गुरु सागर। मरी मीठी झूलो सुआ सुआ में त्यारा पारा, तेरी मेरी माया सुआ सुआ रोली ऐसी जोड़ी तेरी, क्या बात है? Close to my heart, man. ऐसी जोड़ी तेरी मेरी, माया की डोरी कबे टूटे ना, निधियों लो सुआ। मेरी ये प्यारी कबे टूटे निधियों सुआ। फूलों में भौरों में होली तेरी मेरी बाता, फूलों में भौरों में होली तेरी मेरी बाता, जून तू होली मेरी मैं जूनाली राता, दगड़ प्यार म्यारा जैसे द्यूआर बात सुआ, कबे बुझन
दिउँलो सुवा है कि नहीं? अब ये गाएगा भाई। अब मैं गाऊंगा, भाई की भाई भी जो तो- कुमारी टोन बजाएगा, ठीक है? मैं तरीका बता दूंगा नहीं तो। पहाड़ा ठंडो पानी का लगाना। हाँ, ये गाता है शायद। ओके, आवाजें क्या बिहार देख लीजिए जरा, हम लोग थोड़ा शांति वांति के चक्कर में रहते नहीं है, जहाँ जाते हैं खून खराबा होता है। शांति वांति छोड़ो, ठीक है? कॉपीराइट आ जाएगा तो थोड़ा हल्का सा अग्निदेव को चढ़ाते हैं। अपनी भोले शंकर के। अपनी चढ़ता है यार, ये यहाँ अब चढ़ेगा ही यहाँ, ये फटमा चढ़ता है। क्या बोला था मैंने सॉन्ग? क्या सॉन्ग था मेरा? हाँ। थोड़ा गला हुआ कर लीजिए। पहाड़ा ठंडो पानी सोनी कैसी मीठी बाणी, पहाड़ा ठंडो पानी सोनी कैसी मीठी बाणी, छोड़ने नी लागे नी, हाय यहाँ, यहाँ। हाय। अरे यार। पहाड़ में ठंडो पानी, पहाड़ में हिमालय वहाँ देवतारोनी, पहाड़ में हिमालय वहाँ देवतारोनी, देवी देव वास कनी देव भूमि कोनी, देवी देव वास कनी देव भूमि कोनी, देव भूमि छोड़ी बेरा जन्म भूमि छोड़ी बेरा, जाननी लागनी जाननी लागनी, हाय हाय जाननी लागनी। पहाड़ा ठंडो पानी सोनी कैसी मीठी बाणी, पहाड़ा ठंडो पानी सोनी कैसी मीठी बाणी, छोड़ने नी लागनी, हाय हाय छोड़ने नी लागनी। कति बसी शंभु नाथ कति माँ काली, कति बसी शंभु नाथ कति माँ काली, कति बसी कति माँ भवानी, कति बसी दुर्गा मैया कति माँ भवानी। पहाड़ा ठंडो पानी सोनी कैसी मीठी बाणी, पहाड़ा ठंडो पानी सोनी कैसी मीठी बाणी, छोड़ने नी लागनी, हाय हाय छोड़ने नी लागनी। पहाड़ा ठंडो पानी सोनी कैसी मीठी बाणी, पहाड़ा ठंडो पानी सोनी कैसी मीठी बाणी, छोड़ने नी लागनी, हाय हाय छोड़ने नी लागनी। थैंक यू। वाह वाह वाह। आंख फोड़ दो, जो आंख उठी है भारत पर वो आंख फोड़ दो, लेना पाक इरादे वो हाथ तोड़ दो। वाह। घात लगा कर बैठे दुश्मन कर वो झटका दो, उसके जिंदा शीश काट के लाल किले में लटका दो। आहा, क्या गाए। फूलों के रंग से दिल की कलम से तुझको लिखी रोज बातें, कैसे बताऊं किस किस तरह से पल पल मुझे तू सताती, तेरे ही सपने लेकर के सोया, तेरी ही यादों में जागा, तेरे ख्यालों में उलझा रहा यूं जैसे कि माला में धागा। हाँ बादल बिजली चंदन पानी जैसा अपना प्यार लेना होगा जन्म हमें कई
इतना मधुर तेरा मेरा प्यार, लेना होगा जन्म हमें कई बार। पूरब हो पश्चिम, उत्तर हो दक्षिण, हर में तू मुस्कुराए की सरगम, धड़कन की वीणा, सपनों की गीतांजलि तू। मन की गली में महके हरदम, ऐसी जुही की गली तू। छोटा सफर हो लंबा सफर हो, सूनी डगर हो या मेला, याद तू आए मन हो जाए भीड़ कभी सकेला। हाँ, बादल बिजली चंदन पानी जैसा अपना प्यार, लेना होगा जन्म हमें कई बार। हाँ, इतना मधुर तेरा मेरा प्यार, लेना होगा जन्म हमें कई बार। हाँ, कई बार। थैंक यू वेरी मच। जंगल में मंगल इसी को बोलते हैं। आज कुछ है मैं तुझा, वो कुछ है मैं तुझा, हगिल पे तू पछिल पे मेले, तूने जाली मैं तो कैसी काटूं लो रंगीलो चेता। आहा, तूने जाली मैं तो कैसी काटूं लो रंगीलो चेता। ओ लागी सोने की झड़ी भीगी जाली तू, ओ लागी सोने की झड़ी भीगी जाली तू। ओ काढ़े की चिफई ढूंगी रड़ी जाली तू, खुटी रड़ी जाली या भरी जाली, तूने जाली मैं कैसी करूं लो। तूने जाली मैं कैसी काटूं लो रंगीलो चेता। आहा, तूने जाली मैं कैसी काटूं लो रंगीलो चेता। आहा, आज कुछ है मैं तुझा, वो कुछ है मैं तुझा, आज कुछ है मैं तुझा, वो कुछ है मैं तुझा। हिट हगिल बे तू पछिल बे मेले, तूने जाली मैं कैसी काटूं लो रंगीलो चेता। ओ कैसी तेरी प्रीत छा, कैसो छा माना, कैसी तेरी प्रीत छा, कैसो छा माना। नी जा मैं तू की करूं दाना, करीबे मी जाता सामणी बैठी तू, झुमका दिलों में झुमका दिली तू। आहा, तूने जाली मैं कैसी काटूं लो रंगीलो चेता। आहा, तूने जाली मैं कैसी काटूं लो रंगीलो चेता। ओहो, आज कुछ है मैं तुझा, वो कुछ है मैं तुझा, आज कुछ है मैं तुझा, वो कुछ है मैं तुझा। हगिल बे तू पछिल बे मेले, तूने जाली
मैं तो कैसी का हाथ तक पसीना लग रंगीलो अभी जाता हूँ अभी जा घर मैं तो अभी जाता मैं तो कैसी काटूं लो रंगीलो चेत हाथ तक पसीना लग मेरा पहाड़। थैंक यू। वाह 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 बेहतरीन मजा आ गया रात भर ताली की कड़कड़ाहट होनी चाहिए। मजा आ गया। वाह वाह। टॉर्च भी डालते हैं मेरे बाग यहाँ ब्याला जब मकई ले जा यार बेटा बाग निकाल तुम यार भाई भाई वो देखना है वो पहले गुड़ेगा तो मैं आपके सामने क्या ना हो यार भाई। अगला पेड़ हो गया पहले से। अपना डर के उधर को भाग जाएंगे अगला बंदे ने पहले की पेड़ की हार ले रखी है। आप ऐसा मत लो यार, बात को यही चला देंगे। जैसे झील में खिलता हुआ कमल, वाह वाह वाह। याद छेड़ी गजल, जाने बहार तुम किसी शायर का वाह, वाह। ख्वाब हो। चौदहवीं का चांद हो या आफताब हो, जो भी हो तुम खुदा की कसम लाजवाब हो। चौदहवीं का चांद हो। चेहरे पे खेलती तबस्सुम की बिजलियाँ, कहते तुम्हारी चाह करती है कहकशां। दुनियाए हुस्न इश्क का तुम ही शवाब हो। चौदहवीं का चांद हो या आफताब हो, जो भी हो तुम खुदा की कसम लाजवाब हो। चौदहवीं का चांद हो। एमिर शांति वांति छोड़ो, शस्त्रों का आह्वान करो। वाह। जो भी पूजा पाठ करनी है देवी देवताओं की नहीं, शस्त्रों की पूजा करो। शांति वांति छोड़ो, शस्त्रों का आह्वान करो। सेना को आदेश थमा, रणचंडी का आह्वान करो। वाह वाह। रणचंडी इज द गॉडेस ऑफ वॉर। वॉर। शांति वांति छोड़ो, शस्त्रों का आह्वान करो। सेना को आदेश थमा, रणचंडी का आह्वान करो। जो आंख उठी है भारत पर, कसम राम की वो आंख फोड़ दो। लेना पाक इरादे वो हाथ तोड़ दो। मातृभूमि पर घात लगाए दुश्मन को ऐसा झटका दो, वाह। उसका जिंदा शीश काट कर लाल किले पर लटका दो। वाह। तो गाइज मैं आपको बता दूं, ये खटीमा से अगले विधायक के वो बीजेपी की तरफ से गांडी उठा लो अर्जुन, यू ऑल आर अर्जुन। आज के टाइम के अर्जुन ध्यान जान दे। यू ऑल आर अर्जुन, आपके समय के गांडी उठा लो अर्जुन, फिर से समर महाभारत कर दो। गांडी उठा लो अर्जुन, फिर से समर महाभारत कर दो। कराची, लाहौर, रावलपिंडी तक भारत ही भारत कर दो। वाह वाह। थैंक यू। बिल्कुल। मजा आ गया भाई। बढ़िया।
घासा क्या ले सूखा एला जेठा का घमेले भागी तो त्यारा न मेरे तो गोरे थैंक यू। दिल में मेरे ख्वाब तेरे तस्वीर जैसे हो दीवार तुझ पे फिदा ये दो मैं क्यों हुआ आता है गुस्सा मुझे प्यार में मैं लुट गया मान के दिल का कहा मैं किसे का ना रहा ये बंदा लुटा जरा ओ दिल रुबा जरा सा हंस के जो देखा तूने मैं तेरा बिस्मिल ओह माय गॉड ओहो गुलाबी आंखें जो तेरी देखी माशाल्लाह शराबी ये ओह माय गॉड चुरा लिया है तुमने जो दिल से नजर नहीं चुराना सनम बदल के मेरी जिंदगानी नहीं बदलना जाना सनम ले लिया दिल हाय मेरा दिल इतना वादा करते जाना चुरा लिया है हाय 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 बाहर बन के भाई ये साउंड में आएगा गुजर न जाए ये दिन कहीं सीतम लग गई आग इधर लग गई आग बाहर बन के कभी तुम्हारी दुनिया में गुजर न जाए ये दिन कहीं सीतम में माय गॉड तुम मेरे हो आज तुम इतना वादा कर ले जाना चुरा लिया समझ गया मैं रिझा लिया दोबारा रिझा लिया है नजर नहीं चुराना वो है विदा लेने का टाइम। बाय बाय एंजॉय रणचंडी का आह्वान करो ठीक है। तो ठीक है बाय बाय मिलते हैं अब नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय टेक केयर प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब।